मैं तो इस खांसी से सही में परेशान हो गया सर। भाई तुम विश्वास नहीं करोगे कि यदि तुमने 50 ग्राम शहद में थोड़ा सा नमक डाल लिया तो क्या कमाल हो सकता है। लेना है 50 ग्राम शहद, उसमें आधा नींबू निचोड़ लो और उसमें थोड़ा सा नमक डालो, अच्छी तरह से मिला लो। इसका 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम खा लो दोस्तों, खाना खाने के आधा घंटा बाद। उसके बाद पानी वानी पीने की जरूरत कुछ नहीं है। जिन लोगों को सूखी खांसी है या फिर छाती में बलगम जिन लोगों को जमा ही रहता है, बस इस फॉर्मूले का 1 चम्मच सुबह शाम खाना खाने के बाद ले लो दोस्तों, जैसे मैंने बताया। और ज्यादा से ज्यादा शेयर किया करें दोस्तों, बस मजा ही तो आ जाएगा। थैंक